સોલાંગ વેલી જવા માટેનો ટ્રાફિક બરફ પડે તમે જાઓ ટ્રાફિક હોય એના કરતાં બેટર છે કે તમે ચાલીને જાઓ. જોગની ફોલ જવું હોય તો 3 કિલોમીટર છે મોલ રોડથી, 3.7 કિલોમીટર નિયર અબાઉટ. એટલે તમે ચાલીને જઈ શકો, મજા આવશે. કારણ કે વચમાં તમે બરફનો બી એન્જોય કરશો. એના માટે ટેક્સી લો તો તમને 1200-1500 રૂપિયા કહેશે અને લાઇનમાં જવું પડશે. એના કરતાં ચાલીને તમે ફટાફટ પહોંચી જાઓ તો બેટર કે આ કરે દોસ્તો. અદરવાઇઝ બાઇક લેવાય. બાઇક વાળા જો વરસાદ થાય તો ના જવા દે. ક્યાં છે? જોગની ફોલ છે. हाँ जोगनी फॉल, राइट राइट राइट, वो दिखा. चलो वहाँ चाहिए. वे टू जोगनी फॉल्स, वाटरफॉल्स. पानी गिरता है ऊपर से. ना भाई, हाँ ऊपर से पानी नीचे गिरता है और नीचे से पानी नदी में जाता है और वो कहाँ से गिरता है वो किसी को मालूम ही नहीं है अभी तक. बोलो. आज तक ये पानी कहाँ से आता है किसी को मालूम ही नहीं है. बोलो. ये सब जगह हाँ और हमारे पेड़ खुचकते रहे बर्फ. देखो देखो कितने कितने तक खुचकते हैं, देखो है ना. शिकंजी भी है, देखो पी सकते हैं, अच्छा लगे नींबू डाल के. बिना शुगर की आती है. अगर शुगर डालना है तो आपको अलग से डालना पड़ेगा, अगर अलग चार्ज लगेगा उसको. सही है सही है सही है सही है सही है भैया. चलिए ये देखो, ये एप्पल के झाड़ है. फिलहाल एप्पल है नहीं क्योंकि ले लिए, सब वीण लिए है, छोटे छोटे थे. और सारी जगह पे देखो ये रूखी खेती की है यहाँ पे, है ना. बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया. हमारे यहाँ कॉटन इतने से आता है यहाँ पे कॉटन. बड़े बड़े और आसमान से डायरेक्ट गिरते हैं भैया, डायरेक्ट गिरते हैं. हाँ जी हाँ जी. देखो कितना स्नो है. आप खुद जाते हैं, बहुत ज्यादा खुद जाते हैं. देखो देखो ये मेरा पैर इतना खुद गया देखो, है ना. तो फिर बात करते हैं. वाह, ये देखो, ये तो कंबल है, चादर नहीं है, बर्फ की चादर नहीं है. यहाँ पे कंबल है, 2-3 कंबल एक साथ ओढ़ रखे हैं जमीन में. देखो. और यदि शिशु की बात करूं, हाँ अगर किसी को शिशु लग गई है तो वो गोला बना सकते हैं. गोला बना सकते हैं जिसमें शुगर आपको अलग से डालनी पड़ेगी. अच्छा जिसको ठीक है, डायबिटीज है उसको शुगर नहीं डालनी पड़ेगी. ठीक है जी, ठीक है. बढ़िया है, बढ़िया जी, ठीक है. रुई की तरह देखो, मैं दिखाता हूँ. ये मैंने हाथ डाला, यू ऊपर किया और यू बर्फ का गोला आ गया. देखो फिर इसको मैं ना है ना ऐसा पकड़ के मारूंगा ना तो देखो कैसा चिपक गया ना. देखो चिपक जाता है. देखो कोई नहीं जी, कोई नहीं जी. देखो वो सबकी बारी आती है. देखो हाँ और ये देखो, हाँ देखो मिस हो गया. देखो पगले को आता भी नहीं, देखो मिस हो गया. देखो कोई नहीं जी. ओ वापस वापस मिस हो गया. होता है होता है होता है. देखो वे टू जगनी फॉल. देखो हम लोगों ने बना लिया, अब ये लोग जा रहे हैं. देखो बर्फ भी बर्फ. देखो मजा आता है इसमें. तो नहीं जी, कोई नहीं जी. गोला बनाया, देखो बड़ा बड़ा गोला बना रहा है. देखो चलो गोला बना दे सबको. गोला बनाओ चलो. वो लोग गोला बनाते, अपने यहाँ पे गोला बनाएंगे. चलो हाँ बनाओ. और वहाँ पे कलर की फैक्ट्री वहाँ पे है, यहाँ पे सब छीन निकाल रहे हैं. छीन निकाल. अगर आपको डालना है तो वहाँ पे गोला घा करो. छीन घा करो, छीन घा करो पगलू. चीनी वाली छीन चाहिए, गाड़ी वाली छीन चाहिए. और ये आया. चलो गोला मारो. कोई नहीं जी, कोई नहीं. चलो देखो ये मेरे पे देखो, कहाँ कहाँ दिखो. बर्फ मेरे गोठन गोठन तक है. देखो गोठन तक घुस गया. और ये देखो है ना, खुद के ऊपर बर्फ गिरी. देखियो सारे जहाँ पे बर्फ है भाई. जिसको ऊपर देखो, नीचे देखो, आगे देखो, ऊपर देखो, दाएं देखो, बाएं देखो, बर्फ बर्फ बर्फ. शुगर वाला गोला मिलेगा. मिलेगा मिलेगा, सबको मिलेगा. गोला मिलेगा, गोले में शुगर भी मिलेगी, सब मिलेगा. देखो घुसो, रुई जैसी बर्फ पाओ.
मेरे पीछे देखो देखो क्या है ना, क्या है ये सब, क्या है? देखो आगे बढ़ो भाई, कदम से कदम बढ़ेगा। ये है जोगनी फॉल, स्पेशली ऑन दिसंबर 14 दिसंबर 2019 विजिट कर रहे हैं। वैसे हम हिंदी भी बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं, बड़ा टाइम पास के लिए बोलते हैं। देख लो यहाँ पे किसी की गाड़ी फंसी हुई देखो, है ना। तो फिर उड़ाओ ऐसे खाओ, बढ़िया जी बढ़िया शुक्रिया, लेकिन प्यास लगी है तो चलो आते जाओ आते जाओ, जाते हैं जोगनी फॉल एंजॉय करते हैं। चारों तरफ जगह दिखाइए, जगह दिखाइए, चारों जगह दिखाए। माड़ी आओ माड़ी आओ जी, आ जाओ चलो। अब गुजराती में आओ भाई, બરાબર ચાલો ધ્યાન રાખવાનું, આમ અડી કરીને ચાલવાનું, આમ ચાલવાનું, હાલો ચલો હાલો। દેખો આટલો બરફ છે, આમ નાખો, આકાશ રાતે જ પડેલો છે, કેવો છે, મસ્ત છે ને। ખવાય કેમ ખવાય, આમ જો ઓછું પડી જાય, ધ્યાન રાખવું, કોઈ બી ખીચામાંથી કાંઈ બી પડી જાય ધ્યાન રાખવું, હો આમ રાખી દો, વ્યવસ્થિત ધ્યાન રાખો। જો અહીંયા નીચે નદી છે, બધા બહુ ધ્યાન રાખવું, હા બધા ચડી જવાય, હાલો આવજો। બરાબર ચલો આવતા આવતા આપું જ છે, ક્યાં જવાનું આપું જ।
नवरी नौ मेरे को उड़ाते हो हैं? बर्फ का गोला उड़ाते हो? अरे हाँ बच गया, छटक गया, मैं छटक गया, फिर छटक गया। हेलो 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 आगे डालो। Waterfall. Let's see. ઘણી બધી છે કે તમે આવો એન્જોય કરો ને સ્પેશિયલ જ્યારે બરફ પડે ત્યારે એ જો બહુ અમેઝિંગ છે. બાજુ
બાજુમાં સ્નો પોઈન્ટ બી છે. સ્નો પોઈન્ટમાં જ્યારે ટાઈમ બતાવે તો બરફ પડી હોય તો સ્પેશિયલી ઓકે થઈ ગયું. જો બરફ બી છે. મેં તમને ખાતા શીખવાડી બોલાવ કરાવતા શીખવાડ્યો છે ને મોટો બ્લો આવી ગયો અને ત્યાં ઉડાડતા બી શીખવાડ્યું. મજા કરો, જલસા કરો. મનાલી આવો, ફ્રેન્ડ સાથે આવો, ફેમિલી સાથે આવો. બાય.